हेलो दोस्तों, ये जो है पासी रिस बीच पार्क सिंगापुर में, मैं यहाँ हर रोज़ शाम में आ जाती हूँ। क्यों? क्योंकि ये जो पासी रिस बीच पार्क है, मेरे घर से वॉकिंग डिस्टेंस पे है। इवन मेरे बेडरूम से ये बीच भी दिखती है। तो इस बीच के पास में घर होना और उसमें रहना, उसका तो अलग ही मज़ा आता है। और शाम में यहाँ पर आ जाते हैं क्योंकि यहाँ पे लोग बहुत मस्ती करते हैं। कोई जॉगिंग कर रहा होता है, कोई सिंगिंग कर रहा होता है, कोई कुछ अपना बारबेक्यू में कुछ बना रहा होता है। और साथ में ये खूबसूरत नज़ारा देख के, मनमोहक नज़ारा देख के बड़ा अच्छा लगता है। और सामने अपने सनसेट को होते हुए देखना एक अलग ही अनुभूति देता है। आप लोग भी अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी से टाइम निकाल कर शाम को अपनी प्रकृति के साथ हो सके तो आप भी व्यतीत कीजिए और अपने अनुभव